क्या पता क्या लगता है, कोई भी सक्सेसफुल इंसान को देख के अपन बोलते हैं कि यार इसको तो आसानी से मिल गया रहेगा। अरे उसने 20 साल स्ट्रगल किया रहेगा उसके पीछे। तो वहाँ पे मैं ये वीकेंड में जाने वाला हूँ या फिर मंडे को मोस्ट प्रोबेबली, 2 80 साल के इंसान के साथ में। एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है और दूसरे जो है वो उन्होंने बॉटनी में पढ़ाई किया, डॉक्टर है। ऑनलाइन में आप लोग कोई चीज़ खरीद सकते हो या फिर इन शॉर्ट्स मत पढ़ो गाइस, इन शॉर्ट्स बहुत बड़ा स्कैम है। ऊपर का टाइटल पढ़ के कुछ मतलब नहीं है कि इधर 8:15 का टाइम दिया था गाइस, करेक्ट 8:15 को पहुंच गया। भाग के आया क्योंकि एक जगह पे ब्लॉक कर रहा था, अटक गया था। सर यमराजा एंड डॉक्टर इन विच हु इज बेटर, वन टोल्ड इंस्टेड ऑफ दैट वन यमराजा इज बेटर, डॉक्टर इज नॉट हियर। व्हाई? डॉक्टर इज टेक योर मनी एज वेल एज बॉडी, बट यमराजा विल टेक ओनली द बॉडी। Foreign I see only thing, yeah. Instead of giving all these the things, yeah. They have to instruction to the public, yeah. It is dangerous disease. You have to take your own step, yeah. To avoid that one, you have to take, avoid, use that mask and everything. You have to take your risk, your own. You are not telling like that, use all the ways of this mask and all. Mask is required when going to the busy public only, market and other place. When you are going to the hills and open place, the mask is not at all required. You are getting free oxygen without any problem, you have to take. When climbing to the 3rd, 4th point, these people's, old people's are using that mask, then it prohibits the oxygen intake. So that should not be done. Where it is required, there only you have to use the mask. But you have to take our own responsibility. It's a dangerous disease. It is all the people take their responsibility, nothing will happen. If that man says, this man says, you are frightened, that is not at all required. Doctors are telling, 4,000 injection, if doctor is telling, you are going now away, you have to pay 60,000. After 60,000 also, the man will go. Yeah. But is everything gone? Yeah. No. In that one proverb is there. I am not blaming doctors or anything. Yeah, you are there, Yamaraja and doctor. In which, who is better? One told, instead of that one, Yamaraja is better. Doctor is not there. Why? Doctor is take your money as well as body. But Yamaraja will take only the body. Some doctors are. Say, in that way, Yamaraja is good. I am not blaming I am not cursing doctors. Yeah, or some doctors are also business people. Yeah. Now, see, that one injection, they are charging 40,000, 4,000. At that time, anyone is gone for protest? No. All of them are giving. See, that time, their life is equal to very important to them. Doctor says, if you don't bring that one, your man will go. So at that time, 1 lakh, no, not 60. If I save my parent, I will give lakh also. Yeah. But they are not. That is not in their hand or doctor's hand. It is there in the Almighty, the man. What is there to happen, that will go. It is the ultimate result. You have to take your responsibility, then only we can survive. But if you build an immune system, then we can fight this, right? Immune system agar achha rahega. I mean, sir, by doing exercise, yoga and everything, we have to increase our immune system. By fearing, we have to full confidence. Our immune system, when it goes, we are out of this fear and all. Exactly. We think that I am okay, all right, nothing is there in them. Their immune system increases. Mm-hmm. If you are dar rahe na, wo to chala jaye. Everything is possible. We have to do taking food and everything, yoga, exercise, we have to do it regularly. You are habitual daily this one, yoga, food intake, and then only you can increase our immune system, not by medicine. Mm-hmm. Medicine, all they are giving, all this one, that decreases our immune system. Yeah, you can retire now. Why? I retired, yes. I am just not retired. I am not retired from life. No. Second inning, he is running second inning. I am not very much old. I am 16 years and so many thousand days. I am not very much old. So I can go up to third, that immune system. He is also top? Third, whatever you do, I go ahead. Third, top, everything. We have planned both of us. He is the moral support for us. Umala is moral support. If you follow him, where he goes, how he does, if he then, he will get your moral support. Is going up to the Bombay point, everything, he will go. Call the dish. Increased his immune system. See, how he is, whatever may be the exact age, but you looks like a young and energetic boy. Yeah.
तो 8:15 का टाइम दिया था गाइस, करेक्ट 8:15 को पहुंच गया। भाग के आया क्योंकि एक जगह पे ब्लॉक कर रहा था, अटक गया था। अभी फटाफट सेशन चालू करता हूँ। इस वोकैब को लेके, वोकैबलरी को लेके बहुत लोग का इश्यूज होता है, मेरा भी बहुत सारा था इश्यूज। नया नया वर्ड्स आपको सीखना है गाइस, तो रीडिंग तो करो, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, रीडिंग तो इम्पोर्टेंट है, बुक्स पढ़ो, लेकिन उससे भी आपको एक तगड़ा तरीका बताता हूँ गाइस। आपको क्या करना है, आपको एक बेस्ट जो भी आपको न्यूज़पेपर चाहिए वो पढ़ लो गाइस रोज। और कैसा है कि अभी डिजिटल हो गया बहुत ज़्यादा, तो न्यूज़पेपर थोड़ा सा ठीक है, बेस्ट ही है न्यूज़पेपर, लेकिन हमेशा इजीली अवेलेबल नहीं होता। तो ऑनलाइन में आप लोग कोई चीज़ खरीद सकते हो, या फिर इन शॉर्ट्स मत पढ़ो गाइस, इन शॉर्ट्स बहुत बड़ा स्कैम है। ऊपर का टाइटल पढ़ के कुछ मतलब नहीं है कि इधर ये हुआ, इधर वो हो गया, ठीक है, इलॉन मस्क ने सैटेलाइट लिंक करके जो भी है, उसका एक नया अपना इसने रॉकेट लॉन्च किया, सैटेलाइट स्टारलिंक सैटेलाइट, इंटरनेट फैसिलिटी, इंटरनेट और ज़्यादा मतलब बड़ा हो जाएगा मार्केट में, और कम पैसे में बहुत रूरल एरियाज में वो इंटरनेट जा पाएगा वो सैटेलाइट की मदद से, स्टारलिंक सैटेलाइट है। तो सिर्फ स्टारलिंक सैटेलाइट लॉन्च किया स्पेसएक्स ने, स्पेसएक्स के जो फाउंडर है वो इलॉन मस्क है। तो वही है गाइस, टाइटल पढ़ के मतलब नहीं है, आपको अंदर जाके पढ़ना पड़ेगा, और नॉलेज तो बढ़ेगा ही नो डाउट, लेकिन वोकैबुलरी गाइस, नया नया वर्ड, जैसे कि मेरे को इनएविटेबल का मतलब पता था लेकिन मैं भूल गया था, तो आज मैं जब रीडिंग कर रहा था, जब मैं न्यूज़ पढ़ रहा था, तो मेरे को इनएविटेबल करके वर्ड मिला, तो इनएविटेबल का मतलब था, मेरे को फिर से ब्रश अप करना पड़ा कि इनएविटेबल मतलब ऐसा चीज़ जिसको अपन जिसको अपन अवॉइड नहीं कर सकते, विच इज़ अनअवॉइडेबल। बोलते ना कि दिस मोमेंट इज़ इनएविटेबल, सदगुरु जी एक बात बोलते हैं कि दिस मोमेंट इज़ इनएविटेबल, दिस मोमेंट इज़ इनएविटेबल, मतलब कि ये जो मोमेंट है ये होएगा ही, अगर एक मिनट बाद मेरी लगने वाली तो लगेगी, या फिर कुछ होने गलत चीज़ होने वाला है या फिर अच्छा होने वाला, तो वो होएगा ही, उसको कोई रोक ही नहीं सकते, तो इनएविटेबल। जब आप एक्सेप्ट कर लेते हो कि दिस मोमेंट इज़ इनएविटेबल, ये जो मोमेंट, फिर से ये वाला मोमेंट नहीं, ये वाला मोमेंट इनएविटेबल है, तो गाइस लाइफ बहुत ईजी हो जाता है, और आप लोग को शॉक नहीं लगता, झटका नहीं लगता जब भी अनएक्सपेक्टेड था कुछ, क्योंकि वो इनएविटेबल था, वो होने ही वाला था। तो गाइस आपको वर्ड्स में अगर नया नया वर्ड्स, वोकैबुलरी और नॉलेज तो अप टू डेट रहता ही है गाइस, करंट अफेयर्स के ऊपर सब कुछ। न्यूज़पेपर चालू कर दो गाइस पढ़ने का, ऑनलाइन में पढ़ने का चालू करो, खरीद के। मैं द हिंदू पढ़ता हूँ, तो आप लोग देख लो गाइस किसके साथ कनेक्ट होते हो, मैंने सब्सक्रिप्शन भी खरीद लिया है पूरे साल का, कम है गाइस, साथ में देते हो कैसा लगता रहेगा, ज़्यादा है कुछ 999 का समथिंग है पूरे साल का, लेकिन बोलते हैं ना कि मतलब वर्थ इट है गाइस, एवरी पनी वर्थ इट है। तो ट्राई करके देखो कोई भी पेपर जो आपको पसंद है, लेकिन न्यूज़पेपर पढ़ो गाइस, अलग लेवल पे नॉलेज और अप टू डेट रहोगे, और माइंड भी, रीडिंग से माइंड भी बहुत अलग लेवल पे चलता है। तो गाइस आपको ये चोटी दिख रहा है माउंटेन का, ये यहाँ से हम लोग चल के जाते हैं, और ये माउंटेन का 3rd टॉप है मेरे हिसाब से, तो वहाँ पे मैं ये वीकेंड में जाने वाला हूँ, या फिर मंडे को मोस्ट प्रोबेबली, 2 80 साल के इंसान के साथ में एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, और दूसरे जो है वो उन्होंने बॉटनी में पढ़ाई किया, डॉक्टर है, बॉटनी में पढ़ाई किया उन्होंने, प्लांट्स के मतलब डॉक्टर है, तो यही है, उन लोग मेरे को गाइड करेंगे गाइस, मैं उनको नहीं, उन लोग मेरे को, क्योंकि उन लोग मेरे बाप है इस मामले में, तो अलग लेवल का एक्सपीरियंस रहेगा, मैं व्लॉग करने वाला हूँ उसका, वो चीज़ का गाइस मैं व्लॉग करने वाला हूँ। अभी बात हुआ है मेरा दोनों दिग्गज लोग से, तो कैसा है कि हम लोग मंडे को जाएंगे, मोस्ट प्रोबेबली मंडे को, या फिर संडे को भी जा सकते हैं, लेकिन संडे कैंसिल कर दिया क्योंकि उन्होंने मेरे को बोला कि संडे को वॉक कर सकते हैं लेकिन माउंटेन क्लाइंब नहीं कर सकते, क्योंकि फॉरेस्ट के जो है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के जो लोग हैं उन लोग पकड़ लेते हैं बोलते हैं, और फाइन वगैरह कुछ है, या फिर वॉक करके मुलुंड से बोरीवली तक लेके जाते हैं जंगल से ही गाड़ी में, तो अपने को नहीं चाहिए गाइस, टाइम वेस्ट हो जाएगा और कौन उसके पीछे भागेगा। तो हम लोग मंडे जाएंगे, मोस्ट प्रोबेबली मंडे और सैटरडे जाएंगे, तो यस बहुत एक्साइटेड हूँ मैं, वो दोनों गाइड करेंगे मेरे को मेरे को सोच के मतलब मेरे को
गूज़बम्स आ रहा है. तो लेट्स सी, मजा आएगा. एक बंदा जिसको मैंने कभी देखा भी नहीं है सामने से, सोशल मीडिया का पावर आपको बताता हूँ गाइस, वो मेरे को सर सर बोल रहा था. तो मैंने बोला कि मेरे को पता नहीं वो कितना उम्र है उसका, पता नहीं, सर सर बोल रहा था. मैंने बोला यार डोंट कॉल मी सर. तो उसने बोला कि नो आई विल कॉल यू सर. और उसने मेरे को रीज़न बताया कि मैं आपको सर इसके लिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप बहुत ज़्यादा वैल्यू दे रहे हो और फ्री ऑफ कॉस्ट. पता नहीं मैं वैल्यू दे रहा हूँ कि नहीं, मैं तो खाली प्रोसेस शेयर कर रहा हूँ गाइस. आप लोग बता सकते हो कि मैं कितना वैल्यू दे रहा हूँ और नहीं दे रहा हूँ. लेकिन ऐसे सब जो मैसेजेस है ना गाइस, वो एज अ कैटलिस्ट काम करता है मेरे लिए. मतलब जो चीज़ मैं कर रहा हूँ ना, वो और ज़्यादा 4-5 गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा जैसे ऐसे फीडबैक्स मिलते हैं तो. लेकिन मैं प्रोसेस एंजॉय कर रहा हूँ गाइस, मज़ा आ रहा है. जो भी मेरा प्रोसेस है, फेलियर फेल हो रहा हूँ कोई वांदा नहीं है, 50 बार फेल हो जाऊँगा कोई टेंशन नहीं है, कोई गम नहीं है. लेकिन वो प्रोसेस शेयर करूँगा आपके साथ में ताकि आपको पता रहे कि साला जो भी बना है ये आगे जाके सक्सेस ओवरनाइट नहीं है गाइस. इसको बहुत ज़्यादा लोगों को क्या पता क्या लगता है, कोई भी सक्सेसफुल इंसान को देख के अपन बोलते हैं कि यार इसको तो आसानी से मिल गया रहेगा. अरे उसने 20 साल स्ट्रगल किया रहेगा उसके पीछे. अमेजोन का जो ये है फाउंडर है जेफ बिजोस, वो बोलते हैं कि ओवरनाइट सक्सेस रिक्वायर्स 20 ईयर्स ऑफ एफर्ट्स. 20 साल का एफर्ट लगता है ओवरनाइट सक्सेस के लिए. वो जब आप एक सक्सेसफुल बंदे को देखते हो, यूट्यूबर को या फिर इंजीनियर को या फिर इलॉन मस्क को, स्पेसएक्स का जो फाउंडर है, जो दुनिया का सबसे खतरनाक टेक्नोलॉजी और गाड़ियाँ बनाता है, ठीक है, तो उन लोग ने यार बहुत ज़्यादा, बिल गेट्स हो गया माइक्रोसॉफ्ट का, तो बहुत ज़्यादा तगड़ा वाला मतलब प्रोसेस. उन लोगों को मज़ा आ रहा था लेकिन सीन में थे ही नहीं उन लोग बहुत साल तक. ओवरनाइट जब आप देख रहे हो ना सीन में, तो 20 साल पहले तक किसी ने देखा नहीं था, राइट. वैसा है तो आपको उनके हिसाब से जो मैंने समझा है कि आपको 10 साल 20 साल आपको स्ट्रगल करना है, हसल करना है, करना है, करना है, करना है, एक दिन ओवरनाइट स्टार बन जाओगे आप. तो ओवरनाइट स्टार बोलना नहीं चाहिए वैसे अपने को, अपने को उसको ओवरनाइट बोलना नहीं चाहिए, बिकॉज ओवरनाइट नहीं है वो, आपका जो स्ट्रगल है उसका सक्सेस है ओवरनाइट सक्सेस. तो उसको बोलते हैं ओवरनाइट सक्सेस. स्ट्रगल के बाद मिलता है ओवरनाइट सक्सेस. विदाउट एफर्ट ओवरनाइट सक्सेस कभी भी नहीं मिलता गाइस, कभी भी नहीं, कभी नहीं. तो यस गाइस, हसल करते रहो और पेशेंस चाहिए अपने को. सोचने का कि 10 साल का गेम है तो अच्छे से खेलोगे फिर, राइट. इरिटेट नहीं होगे, ठीक है, रिजल्ट के लिए. तो आज का ब्लॉग मैं एंड कर रहा हूँ गाइस इधर ही. आई होप आपको आज का ब्लॉग अच्छा लगता है, और अगर आपको आज का ब्लॉग अच्छा लगता है तो आज के ब्लॉग को लाइक करो, कमेंट करो जो भी आपका थॉट्स है मेरे को लेके, मेरे कंटेंट को लेके, और सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को गाइस, ताकि मैं और भी अच्छा अच्छा कंटेंट बना सकूँ. थैंक यू सो मच गाइस मेरा ब्लॉग देखने के लिए. बाय बाय, टेक केयर गाइस.